गिनों मगर समूँ में दोस्तों आज हम इस वीडियो में हनी बनी और बंटी की प्यारी बातों से समूँ में गिन्ती यानी काउंटिंग इन ग्रूप्स करना सीखेंगे एक, दो, तीन, जार, पाँच, छे, सात, आठ, नो, दस, ग्यार, बार, तेर, चौद, पंद्र, सोल, सत्र, अठार उन्निस, आधार आधार्टिंग नेगले कैसे हो बनी मैं एकदम मज़े में हूँ देखो मैंने तुम्हारे लिए ये अलग-अलग रंगों के फूलों का गुलदस्ता बनाया है अरे वा बनी तुमने तो इस गुलदस्ते में सारे फूल जोड़ी यानि की पेर में रखे है ये जोड़ी क्या है? अरे जोड़ी यानि की पेर का मतलब एक जैसी वस्तुओं का समू देखो इसमें दो फूल लाल, दो फूल पीले, दो फूल गुला भी है अरे हाँ, हनी इस गुलदस्ते में तो फूलों की तीन जोड़िया पैर्स है हाँ, तो यहाँ तीनों जोड़ियो यानि पैर्स के कुल मिला कर छे फूल है अरे वाँ, ऐसे जोड़ियों में गिंती करना तो बहुत मज़ेदार है हनी, क्या तुम मेरे घर चलकर गाजरे गिनने में मेरी मदद करोगी? हाँ, चलो बनी ओहो, बनी, यहाँ तो गाजरों का ढेर है इसके लिए हमें और किसी की मदद लेनी पड़ेगी देखो, वहाँ से बन्टी आ रहा है चलो, हम उसकी मदद लेते है अरे बन्टी, हम इन गाजरों को कैसे गिने? चलो, इसे पाँच पाँच गाजरों का समू बना कर गिनते है हम इन गाजरों को छोटे छोटे समू बना कर गिनेंगे देखो ये पाँच गाजरे, पाँच गाजरे, पाँच गाजरे, पाँच गाजरे, पाँच गाजरे और ये बाकी रही पाँच गाजरे तो बताओ यहाँ गाजरों के कुल कितने समू है? यहाँ पाँच पाँच गाजरों के कुल छे समू बने है परबंटी, गाचरों की कुल संख्या क्या है? अरे बनी, आओ, इन्हे साथ में गिने, ये देखो पाच गाजर, जिसमें दूसरे समों की पाच गाजर जोडने पर हुई, कुल दस गाजर, जिसमें जूडे पाच गाजर, कुल हुए पंद्रा, और इसी तरह हम तीन बार पाच और जोडेंगे, तो पाएंगे कुल तीस गाजर, यानि हमारे पास यहाँ कुल तीस गाजर है, अरे वा, अब तो मैं समों में गिनना और समों बनाना भी सीख गया, बंटी, क्या हम इन गाजरों का फिर से डेर बना कर उनको दस-दस के समों में रख कर गिन सकते हैं? हाँ, जरूर, पर इस बार दस-दस के समों बनी बनाएगा, क्यों बनी? हाँ, देखो अनि, ये दस गाजरे, दस गाजरे और बाकी बची दस गाजरे तो यहाँ, दस, दस और दस, कुल मिलाकर पुई थीस गाजरे शाबबाश बनी, बहुत अच्छे, चलो, अब मैं चलता हूँ धन्यवाद बन्टी आज हमने समू में गिंती यानी काउंटिंग इन ग्रूप्स करना सीखा अगले वीडियो में हम उदाहरन के द्वारा समू में गिंती की प्रक्रिया को थोड़ा और अच्छे से समझेंगे झाल